Hello children, how are you all? Welcome back to my channel Mission NCRT. So today we are going to study from the NCRT English Medium Kaveri textbook. So we are on unit 4 and today we will read chapter number 8 titled I Can't Remember My Mother. So let's begin and explore the meaning of this beautiful poem together. Now let's start and enjoy this poem. This is a very beautiful poem written from the feelings of a child. In this poem, a child is remembering his mother. He says that he can't remember his mother's face, but he still remembers her love and sweet memories. मतलब कि इस पोम में एक बच्चा अपनी मदर को याद करता है और वह कहता है कि उसे अपनी मदर का चेहरा याद नहीं है, लेकिन उसकी कुछ स्वीट मेमोरीज आज भी उसके दिल में है। तो फर्स्ट स्टांजाज में हम पढ़ेंगे I can't remember my mother, only sometimes in the midst of my play, a tune seems to hover over my playthings, the tune of some songs that she used to hum while rocking my cradle. यानी कि it means मुझे अपनी माँ का चेहरा याद नहीं है। आई कांट रिमेंबर माई मदर, मुझे अपनी माँ का चेहरा याद नहीं है। ओनली समटाइम्स इन द मिड्स ऑफ माई प्ले मीन्स, लेकिन जब मैं खेल रहा होता हूँ, इट ट्विन सीम्स टू होवर ओवर माई प्ले थिंग्स मीन्स मुझे ऐसा लगता है कि मेरे खिलौनों के आसपास एक मीठी धुन गूंज रही है। That tune is the same lullaby which his mother used to hum while rocking his cradle. She used to hum while rocking my cradle means होता है जब वह छोटा बच्चा था तब उसकी माँ उसे पालने में झुलाते हुए प्यार से लोरी गुनगुनाती थी. So children, the poet does not remember his mother's face, but he still remembers her sweet voice and the lullaby she sang. This shows that a mother's love always stay in our hearts. तो होवर मीन्स होता है मंडराना या फिर आसपास रहना. तो हम मीन्स होता है गुनगुनाना एंड क्रैडल मीन्स होता है पालना. तो पोइट कहता है कि आई कॉन्ट रिमेंबर माई मदर, यानी मुझे अपनी माँ का चेहरा याद नहीं है, लेकिन जब मैं खेल रहा होता हूँ तो समटाइम्स डूइंग माई प्ले, मतलब जब मैं खेल रहा होता हूँ तो मेरे खेलने के समय कभी कभी मुझे ऐसा लगता है जैसे कोई स्वीट सॉन्ग हवा में सुनाई दे रहा हो. यह वही सॉन्ग है जो मेरी मदर मुझे बेबी होने पर क्रैडल यानी कि पालना में झुलाते समय गुनगुनाती थी. मतलब मदर का चेहरा याद नहीं है, लेकिन उनकी प्यारी आवाज़ और लुल्लबी अभी भी याद है. नेक्स्ट है आई कांट रिमेंबर माई मदर, यानी कि द पोइट स्टिल कांट रिमेंबर हिज मदर फेस. कवि को अभी भी अपने माँ का चेहरा याद नहीं है. बट वैन इन द अर्ली ऑटम मॉर्निंग, बट ड्यूरिंग एन अर्ली ऑटम मॉर्निंग, लेकिन शरद ऋतु की सुबह, द स्मेल ऑफ द स्यूली फ्लावर्स फ्लोट्स इन द एयर. द जो फ्रेगनेंस होती है स्यूलियों की फूलों की खुशबू हवा में फैल जाती है. द फ्रेगनेंस ऑफ स्यूली फ्लावर्स स्प्रेड्स इन द एयर. द सींट ऑफ द मॉर्निंग सर्विस इन द टेम्पल, मंदिर की सुबह की पूजा की जो सुगंध. द फ्रेगरेंस फ्रॉम द मॉर्निंग प्रेयर इन द टेम्पल कम्स टू मी एज अ स्किंट ऑफ माई मदर. उसे अपनी माँ की खुशबू जैसी लगती है. इट्स रिमाइंड्स हिम ऑफ हिज मदर्स फ्रेगनेंस, यानी कि फूलों और मंदिर की पूजा की सुगंध कवि को अपनी माँ की याद दिलाती है. नेक्स्ट है आई कान रिमेंबर माई मदर, ओनली वैन फ्रॉम माई बेडरूम विंडो आई सेंड माई आईज इन टू द ब्लू ऑफ द डिस्टेंट स्काई. आई फील दैट द स्टिलनेस ऑफ माई मदर्स गेज ऑन माई फेस हैज़ स्प्रेड ऑल ओवर द स्काई. मीन्स I can't remember my mother. Again he says he can't remember his mother. फिर से कवि कहता है कि उसे अपनी माँ याद नहीं है. Only when from my bedroom window I send. When he looks out from his bedroom window, जब वह अपने कमरे की खिड़की से बाहर देखता है, यानी कि when he looks out from his bedroom window, my eyes into the blue of the distant sky, यानी कि वह दूर नीले आकाश को देखता है. जो उसकी आंखें होती हैं वो क्या देखती हैं, दूर नीले आकाश को देखती हैं. ही लुक्स एट द ब्लू स्काई फार अवे.
आई फील दैट स्टिलनेस ऑफ, उसे शांति का एक एहसास होता है। ही फील्स दैट क्लेमनेस, शांति का एहसास होता है। माई मदर गेज ऑन माई फेस, यानी कि उसे लगता है कि उसकी माँ प्यार से उसे देख रही है, उसको ऐसा फील होता है कि उसकी माँ उसको प्यार से देख रही है। इट फील्स लाइक हिज मदर्स लविंग आइज आर लुकिंग एट हिम, उसकी जो माँ की आंखें हैं उसको देख रही हैं। हैज स्प्रेड ऑल ओवर द स्काई, माँ की स्नेह भरी नज़र पूरे आकाश में फैली हुई लगती है। उसको ये चीज़ महसूस होती है कि जो उसकी माँ की स्नेह भरी नज़र है पूरे आकाश में फैली हुई लगती है। द लविंग लुक सीम्स टू फिल द होल स्काई, तो नीला और शांत आकाश देख के कवि को ऐसा महसूस होता है, ऐसा फील होता है जैसे उसकी माँ प्यार से उसे देख रही हो। आपको ये वीडियो कैसी लगी पोम की, तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। थैंक यू।